मोस्ट वेलकम ऑल ऑफ यू। बदलते मौसम की सबसे आम समस्या पता है क्या है? खांसी। शायद आप भी इससे जूझ रहे होंगे। तो इस परेशानी से बचने के लिए आपको 4 लौंग, 2 इलायची, 1 दालचीनी का टुकड़े को तवे पे रोस्ट कर लेना है। इसका पाउडर बना ले और दिन में 2 बार इस चीज का इस्तेमाल करें। यानी जितनी मात्रा में आपका पाउडर बना है उसका 2 बार इस्तेमाल करना है। आप ऐसा अगर 1 हफ्ते तक भी कर लोगे तो खांसी आपकी जड़ से खत्म हो जाएगी। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।